Hello, today we are going to start one of the easiest chapter in mathematics. This chapter is common to both, that is for class 9 and class 10. They will be sharing the same type of questions, they will be sharing the same type of solutions and the same topic. So, what's the topic all about? The topic is probability. Now, what is probability all about? Probability kake bolo? You will see that probability means probable chances. We are studying the occurrence of chances. Ki eita koto hote pare na. Emni hai hole ki hobe, emni hole ki hobe na. This is called probability. Okay, so therefore, I can write that probability of events, it is written like this. P তারপর কিছু লিখতে হয় মানে P মানে দিস দা সিম্বল অফ প্রোবাবিলিটি আর ব্র্যাকেট যে লিখছি যেমন হলো ইভেন্টস মানে কি জিনিসের প্রোবাবিলিটি চেক করব আমি কোন জিনিসের চান্সেস চেক করব ইজ ইকুয়ালস টু ফেভারেবল কন্ডিশনস বাই টোটাল কতগুলো হলো হ্যাঁ সো দিস ইজ নোন অ্যাজ মাই প্রোবাবিলিটি অফ ইভেন্টস favorable conditions by total outcome. ঠিক আছে? এবার, so therefore, probability of not events, মানে events এর উল্টোটা যদি বার করতে হয়, তাহলে কি হবে? এটা হবে 1 minus probability of events. Total probability of a solution is always 1. ঠিক আছে সাপোজ আমি বলি কি দ্য নাম্বার অফ স্টুডেন্টস ইন মাই ক্লাস এন্ড দ্য নাম্বার অফ বয়জ ইন মাই ক্লাস দ্য স্টুডেন্ট সাপোজ হাউ মেনি স্টুডেন্টস আর দেয়ার সাপোজ 15 স্টুডেন্টস হাউ মেনি বয়জ আর ম্যাক্সিমাম 15 ওর বেশি হতে পারে না তো 15 বাই 15 উইল বি 1 অর নাম্বার অফ গার্লস ইন মাই ক্লাস তো 15 বাই 15 ইজ গো 1 মানে যাই করি মাই টোটাল প্রোবাবিলিটি উইল বি 1 1 থেকে বেশি হতে পারে না সো দেয়ারফর probability of not events ki events er ulto ki hobe 1 minus probability of events so only these two formulae are required for probability probability te er theke beshi ar kono formula nei ei dutoi formula ache ja korte hobe er upore korte hobe ebar proshno sir kaisa question aayega iske upar kaise janenge question ho raha hai to let me give you an example by this a dice ऑफ लूडो अभी तो लूडो किंग का बड़ा समझ चला तो डाइस ऑफ लूडो इज रोल्ड वंस एक बार रोल करा फाइंड नंबर वन प्रोबेबिलिटी टू गेट प्राइम नंबर प्रोबेबिलिटी टू गेट परफेक्ट स्क्वायर और थर्ड प्रोबेबिलिटी टू गेट एन ऑड नंबर ये तीन डे क्वेश्चन पुट करा होगा ठीक है प्रथम प्रश्न रखी अ डाइस ऑफ लूडो इज रोल्ड वंस एक बार लूडो गुड़ीटा के रोल करा होलो सो देयरफॉर माय टोटल आउटकम कत होबे একটা লুডোর গুটিতে কটা অঙ্ক থাকে টোটাল সিক্স ডিজিটস আর দেয়ার সিক্স ভ্যালুস আর দেয়ার সো মানে টোটাল আউটকাম ইজ সিক্স কেন সিক্স আইদার ওয়ান অর টু অর থ্রি অর ফোর অর ফাইভ অর সিক্স এই ছটার মধ্যে কোনো একটা আসবে সো মানে টোটাল আউটকাম ইজ সিক্স হোয়াট ইজ মাই ফার্স্ট প্রোবাবিলিটি টু গেট আ প্রাইম নাম্বার স্যার কটা প্রাইম নাম্বার হয় প্রাইম নাম্বার হয় দেখো এর মধ্যে আইদার হয় টু কিংবা হয় থ্রি কিংবা হয় ফাইভ টু থ্রি আর ফাইভ আর প্রাইম নাম্বার আউট অফ দিস সো দেয়ার ফোর প্রোবাবিলিটি অফ প্রাইম এমনি দেখো পি ব্র্যাকেটে প্রাইম কেন পি মানে হচ্ছে প্রোবাবিলিটি আর ব্র্যাকেটে লিখলাম মানে দিস হচ্ছে প্রাইম প্রোবাবিলিটি অফ প্রাইম ইকুয়ালস টু টোটাল কটা প্রাইম পেলে টোটাল তিনটে প্রাইম পেয়েছে থ্রি বাই সিক্স কেন স্যার বাই সিক্স প্রোবাবিলিটি ফর্মুলা দেখো ফেভারেবল আউটকাম বাই টোটাল আউটকাম আমাকে কি দরকার লাগবে আর কতটা দেয়া আছে তোমাকে চাই প্রাইম প্রাইম কটা পেয়েছিলে তিনটে তাই উপরে তিনটে লিখলাম
বাই টোটাল, টোটাল কটা পেলে ছটা, তো ছটা লিখলাম, তো থ্রি বাই সিক্স কেটে কত হবে, অ্যান্সার ইজ ওয়ান বাই টু, দিস ইজ দ্য প্রোবাবিলিটি অফ প্রাইম। এবার নেক্সট কি চেয়েছে, দেয়ারফর প্রোবাবিলিটি অফ পারফেক্ট স্কোয়ার, তোমরা বলো এই যে নাম্বার গুলো যে টোটাল লিস্ট পেয়েছি, এই লিস্টের মধ্যে উইচ ওয়ান আর পারফেক্ট স্কোয়ারস, পারফেক্ট স্কোয়ারস আর নাম্বার 1, 1 ইজ আ পারফেক্ট স্কোয়ার, 1 1 আ 1 এন্ড 4 বিকজ 2 2 আ 4, সো আই হ্যাভ গট অনলি টু নাম্বারস উইচ আর পারফেক্ট স্কোয়ার, ইট ইজ 1 এন্ড 4, সো হাউ মেনি পারফেক্ট স্কোয়ারস আর देयर, সো 2 পারফেক্ট স্কোয়ারস আর देयर, সো পারফেক্ট স্কোয়ার ইজ 2, হাউ মেনি টোটাল ভ্যালুস 6, সো হিয়ার অ্যানসার ইজ 1 বাই 3। ফাইনালি probability to get odd numbers, probability of odd from this list, how many odds are there, sir 1 is an odd, 3 is an odd, 5 is an odd, so how many odds are there, 1 is an odd, 3 is an odd, 5 is an odd, so how many, what is the total, what is the favorable condition, my favorable condition is 3 because ami 3 de odd peichi, by total total got holo 6, সো সলভ করলে কত পাবো, আই উইল গেট 1, দিস ইজ হাউ প্রোবাবিলিটি ইজ কারেক্ট। চলো থোড়া সা অর কোশ্চেন বতা, question number 2, coins are tossed at same time, two coins, a coin has only two values, either head or tail, but here I am tossing two coins at a time, so what I will get, I will get the conditions as h h h t t h t t, mane prothome h hole to ditiyo h hotei pare, prothom ta head kin ditiyo tail hotei pare, প্রথমটা টেল দ্বিতীয়টা হেড চলবে, প্রথমটা টেল দ্বিতীয় টেল দুটোই চলবে, সো হোয়াট ইজ দ্য টোটাল কন্ডিশনস ইজ 4, টোটাল কন্ডিশন ইজ 4 টাইমস, নাও নাম্বার 1 হোয়াট আই ওয়াজ আস্ক, প্রোবাবিলিটি অফ গেটিং বোথ হেড, বোথ হেড তো খালি এইচ এইচ, এইচ এইচ কবার পেয়েছো স্যার, একবার পেয়েছি স্যার, সো এইচ এইচ ইজ 1, so therefore probability of both head is 1 by 4 correct, then the next one, গেটিং এ সিঙ্গল হেড, সিঙ্গল হেড কতবার পেয়েছো, সিঙ্গল হেড পেয়েছি আইদার এইচ টি অর টি এইচ, মানে টু টাইমস, সো দেয়ারফর প্রোবাবিলিটি অফ সিঙ্গল হেড ইকুয়ালস টু 2/4, দ্যাট ইজ 1/2, বাট কোশ্চেনটা পড়ো, প্রোবাবিলিটি অফ নট গেটিং এ সিঙ্গল হেড, সিঙ্গল হেড পেতে চাই না, আইদার ডবল হেড পাবো কিংবা হেড পাবোই না, তা মঞ্জুর, বাট সিঙ্গল হেড নাহি হোনা চাহিয়ে, তো নাহি হোনা চাহিয়ে কেসে করেঙ্গে, ইয়ে এসে করেঙ্গে, প্রোবাবিলিটি অফ নট ইভেন্টস, হমনে নিকালা প্রোবাবিলিটি অফ গেটিং এ সিঙ্গল হেড, সো দেয়ারফর প্রোবাবিলিটি অফ নট গেটিং সিঙ্গল হেড ইজ 1/2,
ये कितना हो जाएगा 1 माइनस 1 बाई 2, क्योंकि प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग वन हेड था 1 बाई 2, और यहां क्या बोले प्रोबेबिलिटी ऑफ माइनस पी इवेंट्स, यानी 1 माइनस 1 बाई 2 दैट इज अगेन 1 बाई 2, सही है। थर्ड वन, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग एटमोस्ट वन हेड, सर एटलीस्ट मतलब होता कम से कम वन, एक तो चाहिए ही चाहिए, एटमोस्ट मतलब मैक्सिमम वन, जीरो होने से भी चलेगा लेकिन एक से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो यहां बोला प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग एटमोस्ट वन हेड, मतलब एक से ज्यादा नहीं, ये कितना सारा हो सकता है, एटमोस्ट वन, टीटी है चलेगा क्योंकि यहां हेड ही नहीं है चलेगा, एचटी है चलेगा, टीएच है चलेगा, एचएच है नहीं चलेगा क्योंकि एचएच में आई हैव गॉट मोर देन वन हेड, एटमोस्ट वन हेड, एक से ज्यादा नहीं चलेगा। सो मैक्सिमम ये तीनों, सो द माय वैल्यूज आर 3, सो देयरफॉर प्रोबेबिलिटी ऑफ एटमोस्ट वन हेड इज 3/5। सो ऐसे प्रोबेबिलिटी निकलते हैं, समझ में आया, या कोई प्रॉब्लम है तो बोल दो। चलो थोड़ा सा और डिफिकल्ट बनाया जाए, ए मैन हैज नंबर्ड पेपर्स फ्रॉम 5 to 25, हैज पेपर्स नंबर्ड 5 to 25, फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ, फाइंड प्रोबेबिलिटी ऑफ नंबर वन गेटिंग प्राइम नंबर्स, नंबर टू मल्टीपल्स ऑफ 7, एंड नंबर थ्री नंबर्स हूज सम ऑफ डिजिट्स इज 9। ओके, सो ये लिखा हो गया, की बोले छे अ मैन हैज नंबर्ड पेपर फ्रॉम 5 to 25, 5 से लेके 25 तक नंबर है, मतलब 5 है 6 है 7 है 8 है ऐसे करके 25 तक। ओके, तो टोटल कितना नंबर हो गया सर, 1 से लेके 25 तो 25 होता है, लेकिन मेरा कहां से हो रहा है, 5 से शुरू हो रहा है, मतलब 1 2 3 4 ये 4 नंबर आउट, तो 25 में से अगर 4 नंबर आउट कर दिए तो कितना नंबर बचा, 21 नंबर बचा। सो देयरफॉर हाउ मेनी टोटल नंबर्स आर देयर, 21 टोटल नंबर्स, ठीक है। अब नंबर फर्स्ट क्या चाहिए, आई वांट प्राइम नंबर, तो 5 से लेकर 25 कितना सारा प्राइम नंबर है सर, 5 itself इज अ प्राइम नंबर, 7 is a prime number, 11 is a prime number, 13 is a prime number, 17 is a prime number, 19 is a prime number, 23 is a prime number, तो इतना सारा प्राइम नंबर, कितना 1 2 3 4 5 6 7 सर 7 prime numbers आते हैं, सो देयरफॉर प्रोबेबिलिटी ऑफ प्राइम कितना हो जाएगा, 7/21, बिकॉज टोटल नंबर्स वर 21, सो माय आंसर इज 1/3, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन क्या मांगा है, मल्टीपल्स ऑफ 7, मल्टीपल्स ऑफ 7 क्या है 5 से, सर 7 1s are 7, 7 2s are 14, 7 3s are 21, 7 4s are 28, लेकिन 28 तो इस रेंज में नहीं आ रहा, तो मेरा मैक्सिमम 21 तक होगा। सो हाउ मेनी नंबर्स आर देयर, सर देयर ओनली 3 नंबर्स प्रेजेंट, ठीक है।
সো দেয়ার ফোর প্রবাবিলিটি অফ মাল্টিপল সেভেন ইজ 3/21 यानी 1/7 माय सेकंड आंसर। थर्ड क्या बोला है, डिजिट सम इज 9, मतलब ऐसा नंबर जिसका दोनों डिजिट या एक डिजिट या तीन डिजिट जो भी हो वो ऐड करें तो टोटल हमको 9 मिले, ऐसा कौन सा है? सर 9 इटसेल्फ। फिर क्या है 18, 1+8 = 18। फिर क्या है सर, और कुछ आ रहा है? 27 लेने से तो वो पार हो गया, बस 9 और 18 दो ही मिला। 5 से लेके 25 में ऐसा दो ही नंबर मिला जिसको ऐड करने से 9 आता है, एक तो 9 इटसेल्फ और एक 18, 1+8 = 19, और कुछ है क्या सर? और तो कुछ नहीं है। सो देखो कितना सारा मिला सर, यहां दो ही नंबर मिला। सो देयरफॉर प्रोबेबिलिटी ऑफ सम ऑफ डिजिट्स इज 9, ये हो गया 2/21, तो कटेगा नहीं। बुझते बच्चों, ऐसा भी क्वेश्चन आएगा, मतलब तुमको जैसा भी क्वेश्चन दे, जो भी क्वेश्चन दे, द फर्स्ट थिंग इज दैट यू विल फाइंड द टोटल नंबर्स, कितना सारा टोटल है, और फिर उसके बाद जो जो देगा उसको ऐसे लिख लिख के करेंगे। शॉर्टकट मत करो भाई, ये 3 मार्क्स का 2 मार्क्स का सवाल आता है, ऐसे सिर्फ आंसर लिख दिया ऐसा टीचर हो सके आधा मार्क्स काट दे, फिर रोते हुए मत आना मेरे पास कि सर मेरा मार्क्स कट गया। शॉर्टकट्स नेवर पेज, ठीक है? और शॉर्टकट के चक्कर में तुम गलती भी कर सकते हो, जैसे बहुतों का आदत है, जैसे पिछले साल की बात आते हैं, यही सेम क्वेश्चन दे रहे, समवन रोट 5 से 25 सर 20 नंबर सर दिया, माइनस कर दिया फट से। अरे भाई थोड़ा सा बुद्धि लगाओ, 1 से 25 25 नंबर होता है, 1, 2, 3, 4 आई हैव सबट्रैक्टेड आउट, तो बचा कितना 21 ना, कैसे 20 हो गया? सो देयरफॉर डोंट ट्राई टू जंप द स्टेप्स, मेनी ऑफ यू डू दिस सिली मिस्टेक, इतना एक्सपर्ट मत बन जाओ कि आइंस्टाइन के दादू कहलाने लगे, ठीक है? यूज द स्टेप्स ईच एंड एवरी स्टेप 1/1, नेवर जंप अ स्टेप, ओके? नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो क्वेश्चन है। अ टारगेट साइट, टारगेट होता है ना वो गन प्रैक्टिस, वो एरो, बो एंड एरो प्रैक्टिस, टारगेट प्रैक्टिस बहुत सारे आदमी करते हैं। सो अ टारगेट साइट कंसिस्ट ऑफ ए सर्कुलर एरिया, दिस इज माय टारगेट साइट, प्लेस्ड ओवर ए रेक्टेंगुलर बोर्ड, एक बोर्ड के ऊपर ये चिपकाया हुआ है, ठीक है? ये है तुम्हारे, तुमको यहां पर शूट करना है। फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग इन टारगेट एंड आउट टारगेट, मेरा ये टारगेट के अंदर पड़ेगा या टारगेट के बाहर पड़ेगा, हमको ये जानना है। तो सबसे पहले सर टोटल एरिया कितना है, टोटल एरिया ये पूरा बॉक्स टोटल एरिया है, तो टोटल एरिया इज 15 × 10 = 150। अब सेंटीमीटर है या मीटर है वो जाने बताए, हमको 150 दोनों का कट जाएगा, जाने दो 150। अच्छा, नंबर वन एरिया ऑफ टारगेट, टारगेट के एरिया कितना, सर्कल है, सर्कल का एरिया कितना होता है पाई आर स्क्वायर, मतलब पाई
into 3.5 का होल स्क्वायर, बिकॉज द डायमीटर इज गिवन 7, तो रेडियस तो 3.5, इसको सॉल्व करो कितना मिलेगा, कट गया और इधर 3.5 उधर 11, तो 38.5, सो एरिया ऑफ टारगेट इज 38.5, सो देयरफॉर प्रोबेबिलिटी ऑफ इन टारगेट कितना होगा, 38.5 by 150। सर रेशियो कभी डेसिमल में नहीं होता, तो इसे डेसिमल हटा दो, यहां का डेसिमल हम हटाएंगे तो नीचे एक जीरो आ जाएगा, व्हाट आई विल गेट आंसर इज 385 by 1500, हो गया पहला पार्ट कंप्लीट। दूसरा, एरिया आउटसाइड ऑफ टारगेट वो कैसे करेंगे, टोटल एरिया में से हम इसको माइनस कर देंगे तो आउटसाइड एरिया का, आउटसाइड टारगेट का एरिया निकल जाएगा, व्हाट आई विल गेट, 150 - 38.5, सही है, सॉल्व कीजिए कितना मिलेगा बोलो तो, आई एम गेटिंग 111.5, दिस इज आई एम गेटिंग 111.5, सो देयरफॉर प्रोबेबिलिटी ऑफ आउट टारगेट ये कितना हो जाएगा, 111.5 by 150, सर 150 क्यों ले, टोटल एरिया तो 150 था, दैट्स वाई, सो इसका डेसिमल रिमूव करेंगे तो कितना जाएगा, 111.5 by 1500, समझ में आया, सो दिस इज ऑल्सो टाइप ऑफ प्रोबेबिलिटी, ये भी प्रोबेबिलिटी का हिस्सा है, सर वॉल्यूम में सब ऐसी घुस गया, सर क्या एरिया मैंने निकाल दिया, यस ये भी है प्रोबेबिलिटी का तरीका, क्लियर, चलो नाउ वन ऑफ द टॉपिक्स ऑफ प्रोबेबिलिटी, कार्ड्स, प्लेइंग कार्ड्स, ताश का पत्ता है ना, मेनी ऑफ यू आर वेरी सिमिलर टू विद दैट कार्ड्स, मेनी ऑफ यू आर प्लेड ऑल्सो इन कंप्यूटर का, पॉपुलर गेम है सॉलिटेयर, मोबाइल में बहुत लोग गेम खेलते हैं ताश का गेम, रमी है, तो अब ये ताश का गेम से प्रोबेबिलिटी कैसे होता है, लेट अस सी, आर माई फोर सिंबल दैट यू फाइंड इन अ प्लेइंग कार्ड है ना, इसको कहते हैं दिस वन, दिस इज नॉट स्पेड, SPADE स्पेड, इसको कहते हैं क्लब्स, CLUBS क्लब्स, दिस वन इज नोन एज हार्ट्स, दिस वन is known as diamond, okay, numbering क्या होता है, सर ये numbering होता है 1 से 2 से 3 and goes up to 10, ये भी होता है 1 2 3 and goes up to 10, ये भी same 1 2 3 goes up to 10, 1 2 3 goes up to 10, पर यहीं पे नहीं खत्म होता, we have extra, यहां पे इसको king, क्वीन, जैक ये भी रहता है, किंग, क्वीन, जैक ये भी रहता है, यहां भी आई हैव दिस किंग, क्वीन, जैक, यहां भी वी हैव दिस किंग, क्वीन एंड जैक, सो द टोटल नंबर ऑफ कार्ड सब कितना हो गया यहां पे, सर 10 नंबर कार्ड और 3 किंग, क्वीन, जैक, तो 10 + 3 = 13, यहां भी 13, यहां भी 13 और यहां भी 13, सो टोटल कार्ड्स हो गया हमारे यहाँ पे 52, देयर टोटल 52 प्लेइंग कार्ड्स हियर, जिसमें से ये 1 से लेके 10 ये तो नंबर कार्ड्स है, दिस आर नोन एज नंबर कार्ड्स, और किंग, क्वीन, जैक, दिस आर नोन एज फेस कार्ड्स, सर फेस कार्ड क्यों, क्योंकि यहां राजा महाराजा का चेहरा बना हुआ रहता है, फेस बना रहता है कोई इंसान का, किंग का, क्वीन का, देखो नहीं फेस का, और इसी में से ये जो 1 is considered the most powerful card, एक नंबर टॉप, सो देयरफॉर 1 किसी भी कार्ड का, अगर 1 बोले, 1 का एक स्पेशल नाम है एस, एस मतलब टॉप, सबसे बड़ा, ठीक है, तो अगर तुम बोलेगा हाउ मेनी एस कार्ड आर देयर, एस फेस नहीं, एस, एस कार्ड, देयर आर 4 एस कार्ड,
लेकिन अगर कोई पूछे हाउ मेनी फेस कार्ड आर देयर, फेस कितना सारा है सर, यहां तीन फेस कार्ड, यहां तीन फेस कार्ड, यहां तीन फेस कार्ड, यहां तीन फेस कार्ड, कुल मिला के 12 फेस कार्ड। सो देयर फोर टोटल एसेस, टोटल एस हो गया 4, टोटल फेसेस हो गया 12, करेक्ट। अब इसके ऊपर सर क्वेश्चंस कैसे देते हैं, ओके। सो ये तीन अंकों क्वेश्चन दिया गया। पहला क्वेश्चन क्या है, इन अ प्लेइंग कार्ड फाइंड प्रोबेबिलिटी ऑफ अ रेड क्वीन। तो सबसे पहले मुझे लिखना है टोटल कार्ड्स, टोटल कार्ड कितना हो गया 52, करेक्ट। क्या मांगा है तुमको, रेड क्वीन, पहले बताओ क्वीन कितना सारा होता है। तो क्वीन सर चार्टे हो, यहां पे क्वीन, यहां पे क्वीन, यहां पे क्वीन, क्वीन चार क्वीन है, इसमें से रेड क्वीन कितना सारा है, रेड क्वीन सर एक है और दो है, दो ही रेड क्वीन है, दो ब्लैक क्वीन, दो रेड क्वीन, तो रेड क्वीन कितना सारा है, दो। सो देयर फोर प्रोबेबिलिटी ऑफ रेड क्वीन इज 2/52 यानी 1/26 हो गया पहला। दूसरा, नंबर कार्ड मोर देन 5, पांच से बड़ा कौन कौन सा नंबर कार्ड है, तो पांच से बड़ा सर क्या क्या होगा, पांच से बड़ा होगा 6, 7, 8, 9 एंड 10, दिस आर नंबर कार्ड्स। तो 5 के ऊपर क्या है, 6 है, 7 है, 8 है, 9 है, 10 है, बस, क्योंकि 10 से तो नहीं है, तो 6 to 10 एक बार यहां मिलेगा, एक बार सिक्स यहां मिलेगा, एक बार 6 to 10 यहां मिलेगा, एक बार यहां मिलेगा, एक बार यहां मिलेगा, तो कितना सारा हो गया सर, 5+5+5+5, क्योंकि ये तो कुल मिला के 5 हो रहा है, और 5 चारों बार मिल रहा है, यहां तुमको रेड या ब्लैक नहीं बोला है, कोई भी नंबर होना चाहिए 5 से ज्यादा, तो 5 से सर यहां 5, यहां 5, यहां 5, यहां 5, तो कुल मिला के कितना हो गया, हमको कुल मिला के हमको मिल गया 5 × 4 20। सो देयर फोर प्रोबेबिलिटी ऑफ मोर देन 5 कितना हो गया 20/52, 4 से कटेगा ये हो जाएगा 5/13, करेक्ट। लास्ट में क्या है, नाइदर किंग नॉर क्वीन, किंग भी नहीं चाहिए, क्वीन भी नहीं चाहिए, तो बैठ के माइनस करेंगे, नहीं, पहले किंग क्वीन निकाल लो, पहले क्वीन क्वीन निकाल लो, हम लिखेंगे किंग और क्वीन, कितने सारे किंग है, कोई कलर बोला है, रेड ब्लैक येलो कुछ नहीं बोला, कितने सारे किंग, कितने सारे किंग होते हैं सर, 4 किंग होते हैं, कितने क्वीन होते हैं सर, 4 होते हैं, तो किंग और क्वीन मिला के कितना हो गया 4+4 यानी कि 8। सो देयर फोर प्रोबेबिलिटी ऑफ किंग और क्वीन ये हो गया 8/52,
लेकिन हमको प्रोबेबिलिटी ऑफ किंग क्वीन नहीं चाहिए, प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट अ किंग नॉट अ क्वीन चाहिए। सो देयरफॉर पी डैश मतलब उल्टा, सो देयरफॉर प्रोबेबिलिटी ऑफ नाइदर किंग नॉर क्वीन यानी 1 - 8/52, 1 से माइनस कर दिए। जब भी मुझे उल्टा करने को होता है आई विल सबट्रैक्ट इट, तो व्हाट इज द आंसर? द आंसर इज 44/52, दैट इज 11/13। सो दिस इज हाउ यू कैन यूज द प्लेइंग कार्ड्स फॉर फाइंडिंग प्रोबेबिलिटी ऑफ द गिवन सिचुएशन। समझ में आया? या कोई प्रॉब्लम है तो बोल सकते हैं, आई एम लिसनिंग। सो इस तरह का सवाल भी आपको देगा। नाउ दो मिसलनेस सवाल देते हैं एंड आई एम गोइंग टू एंड दिस चैप्टर, बिकॉज ये तो बहुत छोटा, एक ही एक्सरसाइज है मैक्सिमम, और वो एक्सरसाइज में सारा तरह का क्वेश्चन घुमा फिरा के दिया हुआ है। तुमको सिर्फ यही करना है कि यू टू फाइंड द प्रोबेबिलिटी, चांसेस, कितना चांस हमको पसंद है और क्या हमको नहीं चाहिए। है ना, कभी आप लूडो खेलते हैं, हे भगवान 3 की 6 आ जाए, हे भगवान 3 की 6 आ जाए, तुमको 3 या 6 ही चाहिए। मतलब है तो 6 कंडीशंस, 1 है 2 है 3 है 4 है 5 है 6 है, लेकिन 6 में से तुमको सिर्फ 2 ही चाहिए, बाकी आने से तुम्हारा काम नहीं होगा। तुमको होम करने के लिए 3 चाहिए या फिर 6 चाहिए, है तो होता है ना लूडो में हम लोग खेलते हैं। सो सेम वे हमको यहां भी करना है कि टोटल में से हमको क्या चाहिए, व्हाट इज माय फेवरेबल कंडीशन, दैट यू हैव टू फाइंड। क्लियर? चलिए दो एग्जांपल और देते हैं। देखो क्वेश्चन इज वेरी सिंपल, अ बॉक्स कंटेन्स, ओके, अ बॉक्स कंटेन्स सम रेड एंड व्हाइट बॉल्स, देयर आर सम रेड एंड व्हाइट बॉल्स, इफ देयर आर 6 रेड बॉल्स एंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग अ व्हाइट बॉल इज 3/5, फाइंड द नंबर ऑफ व्हाइट बॉल्स। तो रेड बॉल कितने सारे हैं? रेड बॉल इज 6, व्हाइट बॉल्स कितने सारे हैं? सर वही तो निकाल रहे, इज x। सो देयरफॉर टोटल कितना हो गया? टोटल बॉल्स इज 6 + x, 6 + x तो ऐड नहीं होगा, 6 + x ही रहेगा। सो देयरफॉर प्रोबेबिलिटी ऑफ व्हाइट कितना हो जाएगा? व्हाइट कितना है? x / 6 + x, और इसका वैल्यू तुमको दिया हुआ है, हाउ व्हाट इज, दैट इज 3/5, रिजल्ट इज गिवन, है ना। सो देयरफॉर आई कैन सॉल्व इट, 5x = 18 + 3x, 2x = 18, x = 9, मीन्स देयर आर 9 व्हाइट बॉल्स इन द बॉक्स। ऐसा सवाल भी आएगा, मतलब तुमको दूसरा प्रोबेबिलिटी निकालने बोल रहा था, यहां प्रोबेबिलिटी दे दिया तुमको नंबर ऑफ बॉल्स निकालने बोल रहा है, घुमा के दिया है। हां सर चलेगा, ऐसा सवाल भी हो सकता है। नेक्स्ट, क्वेश्चन है फाइंड नंबर ऑफ ट्यूजडेज, ना सॉरी सॉरी, प्रोबेबिलिटी ऑफ 53 ट्यूजडेज इन अ लीप ईयर। ओके, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग 53 ट्यूजडेज इन अ लीप ईयर, हमको ये जानना। करेक्ट, कैसे करेंगे? देखो हाउ मेनी वीक्स आर इन अ ईयर, इन अ ईयर देयर आर 52 वीक्स, फिक्स्ड है, एक साल में 52 वीक्स ही होता है। सो टोटल वीक्स इन अ ईयर इज 52, और एक वीक में 7 दिन, तो कितने दिन कवर हो गए? 364 दिन कवर हो गए। सो देयरफॉर डेज रिमेनिंग इन अ लीप ईयर, हाउ मेनी डेज इन लीप ईयर,
366 डेज और हम कितना दिन ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, वी हैव ऑलरेडी कवर 364 डेज, सो देयरफॉर डेज रिमेनिंग इज 366 माइनस 364 इज 2 डेज, दो दिन बाकी है। अब ये दो दिन में ट्यूजडे पड़ेगा कि नहीं, चलो चेक कर लेते हैं। तो ये दो दिन हमको है ना, टू डेज, तो क्या क्या हो सकता है सर? संडे मंडे हो सकता है, मे बी मंडे ट्यूजडे हो सकता है, ट्यूजडे वेडनेसडे हो सकता है, वेडनेसडे थर्सडे हो सकता है, थर्सडे फ्राइडे हो सकता है, फ्राइडे सैटरडे हो सकता है, या फिर सैटरडे संडे हो सकता है, इतना सारा कंडीशन है सर। तो टोटल कितना हो गया? टोटल हो गया 7 डेज। देखिए 7 कंडीशन है टोटल मिला, लेकिन हमको क्या चाहिए? हमको एक एक्स्ट्रा ट्यूजडे चाहिए। तो ट्यूजडे कहां मिल रहा है? आइदर यहां पे या फिर यहां पे, और तो कहीं ट्यूजडे है नहीं। सो देयरफॉर ट्यूजडे कितने मिल रहे हैं? ट्यूजडे इज 2, दो जगह ट्यूजडे मिल रहा है। सो फाइनली प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग अ ट्यूजडे इक्वल्स टू 2/7। समझ में आया सर? क्यों सर ट्यूजडे क्यों 53rd ट्यूजडे, 53 ट्यूजडे, क्योंकि 52 ट्यूजडे में तो एक एक दिन आ ही गया। अब हमको बाकी रह गया, बाकी का एक ट्यूजडे चाहिए, हमको 53 ट्यूजडे चाहिए, वो इन कॉम्बिनेशन में किसी एक में पुट होगा, सो इट इज 2/7। सो दिस इज हाउ माई क्वेश्चन आर गोइंग टू कम इन प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी में फिर देखो वही हम काम किए, हमको पहले सैंपल स्पेस निकालना है, टोटल आउटकम कितना है। वंस आई हैव गॉट द टोटल आउटकम, आई कैन इजिली कैलकुलेट माई फेवरेबल कंडीशन। तो तुम लोग को भी जब भी क्वेश्चन मिले ऐसे ही ब्रेक करके टोटल निकालना पड़ेगा, फेवरेबल कंडीशन निकालना पड़ेगा फॉर प्रोबेबिलिटी, एंड दिस इज हाउ द क्वेश्चन आर गोइंग टू बी सॉल्व। डोंट जंप द स्टेप्स, आई एम रिक्वेस्टिंग अगेन एंड अगेन। जरूरत में लिखो बैठ के, 50 बार लिखो कोई नंबर को, पर सारा स्टेप्स होना चाहिए। सो दैट्स ऑल विद दिस चैप्टर, प्लीज फिनिश ऑल द क्वेश्चन फ्रॉम योर आर एस अग्रवाल बुक एंड शो मी एज सून एज पॉसिबल। इफ एनी डाउट्स अराइजेस प्लीज फील फ्री मी टू आस्क एनी टाइम। थैंक यू।